आदरणीय देशभक्त साथियों, नमस्कार। मैं एमपी नागर एडवोकेट, राष्ट्रीय अध्यक्ष एंटी करप्शन फ्रंट, आज फिर आपके बीच में एक छोटी सी बात लेकर आए। आदरणीय साथियों, आज हम लोग बात करेंगे नेता प्रतिपक्ष की, जो विपक्ष का नेता होता है। हम सभी लोग बार बार संविधान बचाए रखने की बात करते हैं और वहीं हम लोग मजबूत लोकतंत्र बनाने की बात भी करते हैं। वैसे तो अगर देखा जाए तो किसी भी पार्टी के पास पूर्ण बहुमत नहीं मिला, एनडीए को भी नहीं मिला, इंडिया गठबंधन को भी नहीं मिला। देखिए, मेरा ये भी मानना है कि जो ये मिला जुला गठबंधन होता है और ये जो मिली जुली सरकार होती है, ये हमेशा सही तरीके से और ज़्यादा प्रभावशाली तरीके से काम करती है और इससे ज़्यादा मजबूत लोकतंत्र पैदा होता है और जो विकास के जो काम हैं वो भी ज़्यादा होते हैं और तानाशाही और मनमानी का जो खतरा है वो भी हमेशा काफ़ी कम हो जाता है। साथियों, आज हम चर्चा करेंगे कि हमारे संविधान में एक और संशोधन की आवश्यकता है। इस संशोधन के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। साथियों, वीडियो को अंत तक देखना, सारी बात बताऊंगा। हमारे संविधान में, क्योंकि आदरणीय साथियों, मैं बताना चाहता हूं कि ये केवल चर्चा नहीं है, ये मेरी एंटी करप्शन फ्रंट के माध्यम से केंद्र सरकार से मांग भी है, इसे ज्ञापन माना जाए। देखिए, जब आपकी 240 सदस्यों वाली पार्टी मिलजुल कर सरकार बना सकती है, वहीं जब आप 99 सीट पाने वाले नेता को प्रतिपक्ष यानी अपोजिशन लीडर का दर्जा देने की बात कर सकते हैं, जिसका जो रुतबा है और जो रैंक है एक कैबिनेट सत्र के मंत्री के बराबर का रैंक होता है। तो मैं यहाँ कहना चाहता हूँ कि जब केंद्र सरकार के स्तर पर संसद में सही और निष्पक्ष विपक्ष बनाने की, मजबूत विपक्ष बनाने की सरकार की मंशा रहती है, लोकतांत्रिक ढांचे को मजबूत बनाने का प्रावधान संविधान में मौजूद है, तो जरूर ही इसका विस्तार लोकसभा, विधानसभा के अलावा, राज्यसभा के अलावा सभी चुनी हुई संस्थाएं जैसे कि जिला परिषद, ब्लॉक समिति सदस्य, सरपंच, पंच, नगर निगम या नगर परिषद के पार्षद आदि को भी इसमें शामिल रखना चाहिए। इवन मेरा मानना है कि विधान परिषद को भी इसको शामिल करना चाहिए। देखिए साथियों, क्योंकि राज्यसभा में भी नेता प्रतिपक्ष होता है, विपक्ष का नेता होता है, क्योंकि देश में कोई मोनोपोली तो है नहीं कि भाई केंद्र के जो संस्थान हैं उनके अंदर तो आप नेता प्रतिपक्ष रखेंगे, जो नीचे के संस्थान हैं उनके अंदर नेता प्रतिपक्ष नहीं होगा। साथियों, यह एक मैं उदाहरण के माध्यम से आपको समझाना चाहता हूँ। मान लीजिए एक लोकसभा के चुनाव में 20 लाख वोटें हैं और 20 लाख वोटों में से 12 लाख वोट पोल होती है और जीतने वाले ने 6 लाख वोटें प्राप्त की और दूसरे नंबर पे जो प्रत्याशी रहता है उसने केवल 5 लाख वोटें प्राप्त की और जो अन्य सभी ने मिलकर 1 लाख वोट प्राप्त की। तो क्या जो 5 लाख वोट प्राप्त करने वाला व्यक्ति है उसको लोकसभा क्षेत्र में विपक्षी प्रत्याशी या नेता विपक्ष का दर्जा विधिवत नहीं मिलना चाहिए? देखिए, एंटी करप्शन फ्रंट का मानना यह है कि जरूर मिलना चाहिए, क्योंकि जब खेल या प्रतियोगी परीक्षाओं में भी पहला, दूसरा और तीसरा पुरस्कार दिया जाता है और इवन चौथे नंबर पर आने वाले को भी सांत्वना पुरस्कार दिया जाता है। देखिए साथियों, खेल भावना इसी बात से आती है, कंपटीशन की भावना इसी बात से जन्म लेती है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि और कुछ अच्छा करने की जो भावना है वो इसी से जागृत होती है। इसी पैटर्न पर लोकतंत्र में भी काम संभव है। साथियों, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, क्योंकि अब ह्यूमन नेचर में भारी गिरावट आई है, जहाँ पहले नेता जीतने के बाद और जिसने वोट दी और जिसने वोट नहीं दी वो सबको अपना मानते थे। अब यह भावना पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। अब यह भावना जो नेता चुनाव जीतने के बाद अदावट करते हैं और जो दुश्मनी की भावना से बदला लेने की भावना रखते हैं, इससे तांत्रिक व्यवस्था में भय पैदा हुआ है। साथियों, इसी मनमानी को रोकने के लिए सभी जो चुनी हुई संस्थाएं हैं
मेरा मानना ये है कि मजबूत विपक्ष या नेता प्रतिपक्ष का होना अति आवश्यक है। साथियों, इसलिए कह देना चाहता हूँ कि मेरी बात अगर आपको ठीक लगती है और ये मोनोपोली खत्म होनी चाहिए, तो इस वीडियो को पूरे देश में लेकर जाइए, ताकि एक मूवमेंट को अंजाम दिया जा सके और आने वाले समय में इन सभी संस्थाओं को भी नेता विपक्ष का दर्जा मिले। जय हिंद, जय भारत।